हाय फ्रेंड, मैं डॉक्टर राजेश श्रीवास्तव, आपका मेरे इस चैनल में स्वागत है। आज हम बात करेंगे बेल्चिंग के बारे में। यानी बेल्चिंग मतलब होता है इरेक्टेशन। ऐसा कंडीशन जब ज़्यादा ढेकार आता है, यानी खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा डकार आने लगता है, उस कंडीशन को हम बेल्चिंग कहते हैं। ऐसे कंडीशन में आप होम्योपैथिक मेडिसिन से ऐसे बीमारी से निजात पा सकते हैं और ये कुछ दिनों तक रेगुलर यूज करें तो कंप्लीट रूप से आपकी ये बीमारी क्योर भी हो सकती है। हम आगे बढ़ें उसके पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, आपको इस वीडियो के नीचे लाइक एंड सब्सक्राइब ऑप्शन जरूर दिखेगा, कृपया लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो जब ऐसा कंडीशन हो कि किसी भी अवस्था में, जैसे ओल्ड एज में, खास करके बुजुर्गों में अगर ये बीमारी आए, तो आप एक मेडिसिन आती है होम्योपैथिक एबिस नियाग्रा 30। एबिस नियाग्रा 30 का इस्तेमाल आप दिन में सुबह सुबह रोज खाली पेट अगर वृद्ध व्यक्तियों को अगर यूज कराएं, रेगुलर कराएं, तो आपको ये बीमारी काफ़ी हद तक निजात मिल जाता है। जिन व्यक्तियों को, यानी जिन वृद्ध व्यक्तियों को ये बीमारी होगी, वो एबिस नियाग्रा 30 का इस्तेमाल रोज सुबह सुबह खाली पेट कर सकते हैं। इसके अलावा एक मेडिसिन आती है थूजा 1M। थूजा 1M आप लेंगे और ऐसे कंडीशन जब रैंसिड इरेक्टेशन हो, बहुत ज़्यादा डकार का कंडीशन बने, तो इन कंडीशन में आप थूजा 1M का इस्तेमाल रोज रात में सोते समय 5 से 6 मिनट तक अगर रेगुलर करें तो आपको इरेक्टेशन की बीमारी से काफ़ी हद तक निजात मिल जाएगी और आपका ये रोग कंप्लीट रूप से क्योर हो सकता है। इस डिजीज से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।